इसमें हमने डाला है अदरक और थोड़ी कुछ 7-8 तुलसी के पत्ते, और ये ड्रिंक बना रहे हैं हम कफ एंड कोल्ड के लिए। अब इसमें हम डालेंगे, तो यहाँ पे हमारा तुलसी का काढ़ा पक रहा है। इसमें हमने डाला है अदरक और तुलसी, और ये हम थोड़ी सी डालेंगे ब्लैक पेपर, और ये है 2 लौंग और थोड़ी सी दालचीनी, और इसको हम अच्छे से पकने देंगे। और यहाँ पे काढ़ा हो गया है रेडी।